Hello everyone, my name is Professor Tirup Parmar. In this series, lecture series, I'll be starting with a new practical subject that is for SYBACIT, Mumbai University based SYBACIT Semester 3 Mobile Programming Practicals. This is something basic about me, as you can see, qualification, currently I'm working as a lecturer. Before that I was working as developer. Before that, I was working as freelancer and few other details. And if you have any query or doubt, feel free to ping me on this particular email ID. So let's start discussing our subject for which we are here. So our subject is mobile programming, that is how to install and run applications and how to use ready-made plugins provided by Koldova. So in mobile programming, we'll be discussing about Koldova architecture and how to work with it. Let's start. So as you can see, these are the software which are required for our practicals, that is one is Android Studio, Git, Gradle, Intel Hexam, JDK 1.8 and Node.js. Now the link to download all this software I'll be providing in video description section. And if we talk about this Android Studio, you can just directly download it from internet, and this all also you can download it from internet. But just to make sure that your practical should work properly, I'll be providing a link from where you can download this softwares. So as you can see, this is the place from where we will be downloading our software, or you can say a Android Studio. So how to download it? Just go to this website, developer.android.com, and there you will find this is a link from where you can just download it. So as soon as you click on it, you just need to accept the terms and condition. As you can see, I'll just accept it and download Studio for Windows. So here it started downloading Windows Android Studio for this Windows operating system. Now I have already downloaded it, so I'll just cancel this download. And at the same time, here they have also provided a video how we can update or install Android Studio on our machine. So as you can see, this is the video which is provided by Android only for installation purpose. The same thing we are going to follow, same cheese we are going to follow for our purpose as well. Ye same way mein we have to install Android Studio, remember it. So just a second, it's not working properly. Let me just show you practically only on our software page. So let's start. First, kaun sa software required hai hum logo ko? So first software which we are going to install is, let's start with JDK, Java Development Kit. So and remember, we have to make sure ki aapka operating system kitne bits ka hai. Based on that only you have to download this softwares. So how to check it? Go to this PC, or agar aap Windows 7 ya XP use kar rahe ho, you will find my computer option. Usme properties mein jana hai, and in property you just need to check which is your operating system is of how many bits. So as you can see, in my computer it's showing 64 bits. Now let's start installing JDK. So JDK bhi kitne bits ka hona chahiye? 64 bits. As you can see yahan pe JDK jo hai, the JDK which I am going to work with, it's of 64 bits. So I'll just double click on it. So installation chalu hoga abhi. So as you can see here, we have started with the installation. JDK aapko aise next hi karna hai, nothing else in that. So ye installation chalu ho gaya for JDK. As you can see, it is 64 bits. So JDK is extracting files. It will take some time to install this setup, so just wait for it. And if you want to download it online, to aap directly you can go to Oracle and JDK download. You just need to type this much for 64 bit or 32 bit. Official jo link aayega, from there you can download it. So yahan pe bhi, this is free of cost, we don't need to pay any money. So yahan se bhi you can download it. As you can see here, the option is given to download it. Just click on I accept license, और उसके बाद आपको कौन से operating के system लिए ये particular JDK install करना है, you can just click on that. I hope it is clear. So मैंने already download कर लिया है from this particular site. You just need to Google
ओरेकल जेडीके डाउनलोड, आप सिर्फ जेडीके डाउनलोड लिखोगे तो भी ऑफिशियल साइट पे पहुंच जाओगे। जस्ट क्लिक ऑन एक्सेप्ट लाइसेंस, वंस यू एक्सेप्ट द लाइसेंस उसके बाद आपको कौन सा वर्जन चाहिए, फॉर एग्जाम्पल आपको विंडोज 86 दैट इज फॉर 32 बिट वाला चाहिए और एल्स इफ यू वॉन्ट 64 बिट वाला, सो कोई भी एक पे क्लिक करना वो डाउनलोड हो जाएगा एंड द इंस्टॉलेशन इज द सेम मैनर यू हैव टू इंस्टॉल। सो एज यू कैन सी यहाँ पे अभी हम लोगों के पास ये जो इंस्टॉलेशन है वो चालू हो गया। डेस्टिनेशन फोल्डर वो पूछ रहा है तो डेस्टिनेशन फोल्डर जो है वो कहाँ पे बना रहा है, देखो सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स में जावा नाम के फोल्डर के अंदर, वहाँ पे ये अपना जो भी डेस्टिनेशन फोल्डर है वो क्रिएट करेगा। सो इफ यू वांट यू कैन चेंज इट बट प्लीज डोंट मेक एनी चेंजेस, जहाँ पे वो इंस्टॉल हो रहा है वहाँ पे होने दो। सो आई विल जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट और यहाँ पे अभी ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने आया है। इंस्टॉलेशन ऑलमोस्ट डन फॉर JDK, उसके बाद अभी हम लोग दूसरा जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल करेंगे। जस्ट अ सेकेंड, इंस्टॉलेशन फाइनल है। सो एज यू कैन सी ऐसा कुछ मैसेज आएगा आपको दैट जावा डेवलपमेंट किट 8 वो इंस्टॉल हो गया प्रॉपरली। अब अभी अगर आपको उसके कुछ ट्यूटोरियल्स या कुछ चेक करना है, वी डोंट नीड फॉर आर प्रैक्टिकल्स, सो वी विल जस्ट क्लोज इट एंड वी आर डन इंस्टॉलिंग। अभी उसका पाथ कैसे सेट करते हैं वो मैं बाद में बताता हूँ। सो बिकॉज हम लोगों को बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स के साथ डील करना है तो वन बाय वन सबसे पहले हम लोग सारे सॉफ्टवेयर्स इंस्टॉल कर लेंगे। सो एज यू कैन सी नाउ आई विल बी इंस्टॉलिंग नोड JS। सो नोड JS जो है आप डायरेक्टली ऑनलाइन यहाँ गूगल पे जाके यू जस्ट नीड टू टाइप नोड JS डाउनलोड, तो यहाँ पे आपको उसका ऑफिशियल साइट मिलेगा, वहां से यू हैव टू डाउनलोड दिस नोड JS। सो यू डोंट नीड टू गो एनीवेयर एल्स, आपको कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके हिसाब से आप जो डाउनलोड करना है कर सकते हो। एज यू कैन सी यहाँ पे विंडोज इंस्टॉलर है, मैक के लिए है एंड फॉर मेनी अदर ऑपरेटिंग सिस्टम्स। उसका सोर्स कोड, इट इज एन ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, वेरी इंपॉर्टेंट, तो आपको उसके बारे में कुछ ज्यादा इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है वो भी आप यहाँ से देख सकते हो। एंड विंडोज इंस्टॉलर 32 एंड 64 दोनों के लिए अवेलेबल है, आप कोई भी इंस्टॉल कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है तो मैं यहाँ से उसको इंस्टॉल करना स्टार्ट करता हूँ। सो हियर इट स्टार्टेड इंस्टॉलिंग, नेक्स्ट करना है आपको, लाइसेंस एक्सेप्ट करेंगे, नेक्स्ट। ये आपका लोकेशन बता रहा है कौन से ड्राइव में वो इंस्टॉल करेगा, तो मेरे कंप्यूटर में इट विल बी इंस्टॉलिंग इन सी ड्राइव प्रोग्राम फाइल्स, नोड JS वाला एक फोल्डर बनेगा उसके अंदर ये पूरा सेटअप इंस्टॉल हो जाएगा। एंड अगेन क्लिक ऑन नेक्स्ट एंड इंस्टॉल। एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन डिमांड करेगा वो। सो एज यू कैन सी इंस्टॉलेशन इन प्रोग्रेस, इट टेक्स हार्डली 2 मिनट्स टू इंस्टॉल दिस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर। सो एज यू कैन सी इंस्टॉलेशन इज डन, इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल। याद रखिए ये प्रॉपर आना चाहिए, देर शुड बी अ सक्सेस मैसेज। अगर सक्सेस मैसेज नहीं आ रहा है मतलब या तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट का है और आप 64 वाला वर्जन इंस्टॉल करने की ट्राई कर रहे हो, या फिर वाइस वर्सा, कोई भी एक सिचुएशन हो सकता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये जो हम लोग प्रैक्टिकल करेंगे ना इसके लिए थोड़ा रैम एक्स्ट्रा लगेगा हम लोगों को, आई मीन 4GB इज रिक्वायर्ड, तो प्रॉपरली हम लोग के प्रैक्टिकल काफी फटाफट हो जाएंगे। सो हम लोगों ने JDK इंस्टॉल कर दिया, नोड JS इंस्टॉल कर दिया, अभी हम लोग गिट इंस्टॉल करेंगे, GIT गिट। ये भी आपको ऑनलाइन सेम गूगल कर लो, गिट वहां से मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्जेस नहीं है और आपको ऑफिशियल लाइसेंस भी मिलेगा उसका। बाकी का सॉफ्टवेयर्स आपको बताया हाउ टू गूगल इट, सेम वे इसको भी गूगल कर लो, ऐसा कुछ आइकन देखेगा आपको, वहां से आप डाउनलोड कर लो। सो लेट्स स्टार्ट डाउनलोडिंग। देखो यहाँ पे वो मेरे कंप्यूटर में वो सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स में गिट नाम का एक फोल्डर बनेगा जहां पे इसके सारे सिस्टम फाइल्स लोड हो जाएंगे। सो ये जो भी है ये एज इट इज सेटिंग रहने दो, कुछ भी चेंज करने की आपको जरूरत नहीं है। एंड क्लिक ऑन नेक्स्ट। अभी यहाँ पे गिट फ्रॉम विंडोज कमांड प्रॉम्प्ट, या हम लोग बैश किससे यूज करने वाले हैं, सो बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग है वो एज इट इज रहने दो, बिकॉज आपको जो है वही एज इट इज रखना है। हम लोग गिट को डायरेक्टली यूज नहीं करेंगे, हम लोग उसके थ्रू कुछ और जो स्टेप्स है वो फॉलो करना है। सो यहाँ पे आपको कहीं भी चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, जो है एज इट इज रहने दो एंड क्लिक ऑन नेक्स्ट। नेक्स्ट यहाँ पे भी जो है वही रहने दो एंड नेक्स्ट, जो भी है इनेबल एंड नेक्स्ट एंड इंस्टॉल। सो याद रखो कुछ भी सेटिंग चेंज करने की जरूरत नहीं है, डिफॉल्ट जो सेटिंग है वही सेटिंग पे इंस्टॉल होने दो, दैट्स इट। सो ऑलमोस्ट ये भी इंस्टॉल हो जाएगा, ये भी बहुत छोटा सा सॉफ्टवेयर है, इट वॉन्ट रिक्वायर मच टाइम एज वेल एज मच स्पेस। सो वी आर
ऑलमोस्ट डन इंस्टॉलिंग गिट। फाइनली आपको एक सक्सेस मैसेज आएगा, एज यू कैन सी कम्प्लीटिंग द गिट विजार्ड। और यहाँ पे ये जो भी है वो कम्प्लीट हो गया, आपको उसको रिलीज नोट्स देखने आप चेक कर सकते हो एंड जस्ट क्लिक ऑन फिनिश। तो वी आर सक्सेसफुली डन इंस्टॉलिंग गिट। अभी एज यू कैन सी जो नेक्स्ट हम लोगों को इंस्टॉल करना है वो है इंटेल हेक्सम फॉर एंड्रॉयड। ये सेटअप जो भी है ये मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, ये आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आपको इसको इंस्टॉल करना है। एंड वन मोर थिंग, मेरे कंप्यूटर के ऊपर ये 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसके स्पेसिफिक है। आपके कंप्यूटर में अगर 32 बिट रहेगा, यू जस्ट नीड टू गूगल द सेम एंड डाउनलोड इट। आपको सारे सॉफ्टवेयर बहुत इजीली गूगल करके मिल जाएंगे। इट इज नथिंग लाइक कि आप अगर वो लिंक से डाउनलोड करोगे तो ही डाउनलोड होगा, दे ऑल आर अवेलेबल फॉर फ्री। सो यहाँ पे आप देखो ऐसा कुछ मैसेज आएगा, आपको क्लिक ऑन नेक्स्ट। यहाँ पे आपको वो जो डिफॉल्ट सेटिंग बता रहा है वो एज इट इज रहने दो, कहीं पे कुछ चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। एंड क्लिक ऑन इंस्टॉल, और ये भी बहुत छोटा सा सेटअप है, बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा। सो इट इज जस्ट प्रिपेयरिंग टू इंस्टॉल द सेटअप फॉर इंटेल हेक्सम। सो एज यू कैन सी वी आर डन कंप्लीटेड इंस्टॉलिंग इंटेल हेक्सम, क्लिक ऑन फिनिश। ये कंप्लीट हो गया। यहाँ पे आप अगर देखोगे ये उसका फाइनल जो है साइट है, जहां से आपको उसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन मिल सकता है, या आप यहाँ से उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। सो लेट्स स्टार्ट डिस्कसिंग द नेक्स्ट पार्ट। अभी नेक्स्ट जो सॉफ्टवेयर हम लोगों को इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल नहीं करना है, ये ग्रेडल जो है वो एंड्रॉयड के साथ तो आता ही है, बट हम लोग के प्रैक्टिकल को थोड़ा सिंपल करने के लिए आपको ये एक zip फाइल मिलेगा, इसको आपको अनजिप करना है जैसे मैंने यहाँ पे किया है। और ये सेम जो फोल्डर है, ये फोल्डर आप जाके सिर्फ वहाँ पे जो हम लोग का सी ड्राइव है वहाँ पे रख दो, बिकॉज इसका लिंक हम लोग को ज़रूरत पड़ेगा। सो मैंने ये सेम फोल्डर जो है इसको मैं कट करता हूँ एंड सी ड्राइव में मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। एज यू कैन सी सी ड्राइव में मैंने इसको पेस्ट कर दिया। अनजिप करके खाली आपको उसको पेस्ट करना है वो सेम फोल्डर को। It will take some time to paste it. So we are almost done copying this particular file. As you can see, Gradle is copied here. Now we just need to change its name. Instead of Gradle 4.0, just make it Gradle only. So ek bar ye complete hoga, I'll just change its name. So as you can see, I'll just change the name aur isko Gradle hi rakho itna hi. नाउ रिमेंबर वन थिंग, थोड़ा जो है ना ये प्रैक्टिकल में हम लोग जब भी प्रैक्टिकल ये वाला परफॉर्म करते हैं तो जो भी हमें यूनिवर्सिटी ने डिफाइन किया है ना उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें हम लोग को ध्यान में रखना पड़ता है। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, काफ़ी थोड़ा लंबा प्रोसेस है द वे यूनिवर्सिटी डिस्क्राइब्स है, तो हम लोग को वो सेम फॉलो करना है। सो एज यू कैन सी मैंने आपको जो सॉफ्टवेयर बताए थे उसमें से ऑलमोस्ट बहुत सारे सॉफ्टवेयर हम लोगों ने इंस्टॉल कर लिए। अभी एक एंड्रॉयड स्टूडियो बचा है जो अभी हम लोग इंस्टॉल करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट इंस्टॉलिंग एंड्रॉयड स्टूडियो। सो एज यू कैन सी इंटेल एग्जाम इंस्टॉल हो गया, JDK इंस्टॉल हो गया, नोट JS इंस्टॉल हो गया, गिट इंस्टॉल हो गया, ग्रेडल भी हम लोगों ने सी ड्राइव में उसका एक जो फोल्डर है वो रख दिया अनजिप करके। अभी हम लोग एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल करेंगे। मैंने आपको पहले भी जो एंड्रॉयड का ऑफिशियल डेवलपमेंट साइट था वहां से बताया था, वहां पे भी आपको एंड्रॉयड के साइट से भी वीडियो मिलता है कैसे इसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल करना होता है। सो लेट्स स्टार्ट इंस्टॉलिंग इट। डबल क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको सबसे पहले एक विंडो आएगा और जो उसका स्टैंडर्ड सेटिंग है वो सेम फॉलो करना है। नथिंग एट ऑल इज डिफिकल्ट। एंड तो कभी कभी है ना थोड़ा वो टाइम लेता है, अगर आपका कंप्यूटर थोड़ा स्लो रहेगा तो उसमें और थोड़ा टाइम लेगा वो, बट डोंट वरी इंस्टॉल हो जाएगा। थोड़ा फर्स्ट टाइम जो है वो थोड़ा टीडियस प्रोसेस है। सो एज यू कैन सी यहाँ पे इंस्टॉलेशन जो है एंड्रॉयड स्टूडियो का स्टार्ट हो रहा है। तो ऐसा कुछ फर्स्ट टाइम स्क्रीन दिखता है हम लोगों को, जहाँ पे वो इंस्टॉलर को लोड करता है फर्स्ट, वेरीफाइंग इंस्टॉलर। एज यू कैन सी 100% होने के बाद वो डायरेक्टली इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट करेगा फॉर एंड्रॉयड स्टूडियो। अभी याद रखो कि हम लोग के प्रैक्टिकल के लिए हम लोग को पूरा एंड्रॉयड स्टूडियो यूज नहीं करना है, बट फॉर वन प्रिकॉशन पर्पज हम लोग क्या है ना एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल करके रखते हैं, सो दैट आगे जाके जब भी हम लोगों को पूरा प्रैक्टिकल करना है वो टाइम पे ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
बेसिकली हम लोगों को जो इंस्टॉल करना है, आई मीन यूज करना है हम लोगों के मोबाइल प्रोग्रामिंग के प्रैक्टिकल्स के लिए, वो है सिर्फ SDK, एंड्रॉयड SDK, दैट इज सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट एंड्रॉयड का, जो एंड्रॉयड स्टूडियो के साथ आता है। सो ऐसा कुछ आपको स्क्रीन आएगा, क्लिक ऑन नेक्स्ट, अगेन नेक्स्ट, क्लिक ऑन आई अग्री। और यहाँ पे देखो अभी ये जो है ना, ये आपको जो SDK है वो एक जगह पे प्लेस पे बोल रहा है कहाँ पे वो इंस्टॉल करेगा, और एक जगह पे वो एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल करेगा। तो जो भी उसका लोकेशन है हम लोग बता देंगे, एंड उसमें कहीं पे भी कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट, आपको यहाँ पे बता रहा है कि वो एंड्रॉयड स्टूडियो भी इंस्टॉल करने जा रहा है, एंड क्लिक ऑन इंस्टॉल। इट विल टेक सम टाइम, लाइक 5 to 10 minutes टू कम्प्लीट द इंस्टॉलेशन। सो ऑलमोस्ट इंस्टॉलेशन अभी कम्प्लीट होने वाला है। एंड्रॉयड इट टेक्स 5 मिनट्स, और अगर कंप्यूटर स्लो रहेगा तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है। सो राइट नाउ जो भी उसके फाइल्स है वो सब एक्सट्रैक्ट कर रहा है, और उसके बाद वो इंस्टॉल करेगा सेम एंड्रॉयड स्टूडियो के फाइल्स को। सो फाइनली अभी एंड्रॉयड SDK एक्सट्रैक्शन चालू है। एक बार ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा उसके बाद वो इंस्टॉलेशन पे जाएगा। लेट्स सी। सो एंड्रॉयड SDK एक्सट्रैक्शन चालू है। आपको यहाँ पे परसेंटेज बताएगा कितना परसेंट वो एक्सट्रैक्ट हो गया है, एंड हाउ मच इज रिमेनिंग, और उसके बाद इंस्टॉलेशन पे वो उसको लेके जाएगा एक बार एक्सट्रैक्शन होने के बाद में। सो एक्सट्रैक्शन ऑलमोस्ट डन हो रहा, सो इट इज ऑलमोस्ट डन। So extraction is almost complete as you can see, and now it will start down complete, the process is complete, now it will start installing. So just click on finish and wait a second. This type of a window will appear. तो अगर आपने पहले ही कुछ इंस्टॉल किया था एंड्रॉयड स्टूडियो आपके कंप्यूटर में, प्रीवियस वर्जन कोई रहेगा तो हम लोग यहाँ पे स्पेसिफाई करेंगे, बट आई एम इंस्टॉलिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम, एंड मोस्ट ऑफ यू हु इज वॉचिंग दिस माइट बी इंस्टॉलिंग फॉर फर्स्ट टाइम ओनली। तो हम लोगों को ये वाला ऑप्शन ही चूज करना है, दैट आई डोंट हैव एनी प्रीवियस वर्जन ऑफ स्टूडियो और आई डू नॉट वॉन्ट टू इम्पोर्ट एनी सेटिंग, एंड क्लिक ऑन ओके। और जो स्टैंडर्ड सेटिंग है उसके हिसाब से वो आपके कंप्यूटर में एंड्रॉयड स्टूडियो को इंस्टॉल कर देगा। सो फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ स्क्रीन आएगा इंस्टॉलेशन चालू होने के पहले। सो वंस द स्क्रीन इज डन देन मेन इंस्टॉलेशन चालू होगा इसका। सो एज यू कैन सी ऐसा कुछ हम लोगों को इंस्टॉलेशन के लिए फर्स्ट टाइम स्क्रीन आएगा कि हम लोग एंड्रॉयड को कहाँ कहाँ पे यूज करते हैं वो बेसिक पता हुआ है। वी डोंट केयर फॉर नाउ, जस्ट क्लिक ऑन नेक्स्ट। स्टैंडर्ड जो है इंस्टॉलेशन वही रहेगा, जो सिलेक्शन है वही रहने दीजिए, एंड देन यहाँ पे वो जो लोकेशन बता रहा है वहाँ पे, अब देखो यहाँ पे हम लोगों को कुछ तो वो बता रहा है कि डिस्क स्पेस अवेलेबल ऑन योर ड्राइव, और टोटल डाउनलोड साइज जो वो बता रहा है वो इतना डाउनलोड करेगा। ओके, आई क्लिक ऑन नेक्स्ट, और उसके बाद यहाँ पे वो बताएगा टोटल साइज कितना है, कौन से कंपोनेंट्स वो डाउनलोड करेगा, एंड देन जस्ट क्लिक ऑन फिनिश। वेट अ सेकेंड, जस्ट क्लिक ऑन फिनिश। तो यहाँ पे अभी उसने डाउनलोड करना स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पे डिटेल्स भी देख सकते हो क्या क्या चीज डाउनलोड होने वाला है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो वो क्या प्रिपेयर कर रहा है डाउनलोडिंग के लिए, और वो कितना टाइम लेगा आपको ऊपर बताएगा। इट विल टेक सम टाइम, आई मीन आपका इंटरनेट अगर फास्ट है तो बहुत जल्दी हो जाएगा, स्लो है तो इट विल टेक सम टाइम। मेरा इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा स्लो है, इट विल टेक टाइम, सो जस्ट वेट। सो एज यू कैन सी नाउ डाउनलोड इज अबाउट टू फिनिश। सो नाउ इट स्टार्टेड अनजिपिंग many of the components which is downloaded from Android sites. It will take some time, as you can see.
let's just wait. It will take some time, but once it is done, then we can successfully execute our practicals. So most of things are unzipping now, as you can see. Final few downloads remaining. So at last we are done with installing and downloading all the commands. So I'll just click on finish now, and here we are done with Android Studio installation. So this is the version which showing in my laptop. If you are performing this practical after some time, तो यहाँ पे version जो है वो कोई दूसरा भी हो सकता है. We don't need to start anything. आपको सिर्फ install करना है. And now we are going to work with SDK. तो now we want to set up many paths through which we are going to access all these different things. So Cordova कैसे install करेंगे, let's see now all those things. Okay, so now हम लोग path set करेंगे. How to set a path? सबसे पहले you have to click on this PC, right click, go to properties, and properties में जाके you will find this option advanced system settings. Under this advanced system setting, आपको ये system properties का एक window आएगा, and in that window you have to click on environment variables. Now as you can see, यहाँ पे environment variables में I have few path which are already set here, and few are which are not set, वो मैं यहाँ पे अभी set करूँगा. So let's see. So as you can see, this many path, ये सारे path we have to check. इसमें से few are already provided by that software only, और थोड़े बहुत जो path अगर missing है तो हम लोगों को वो add करने पड़ेंगे. So let's see. सबसे पहले we have to set one path, that is Java Home. तो अभी first Java Home के लिए we have to go to C drive. C drive में we have to go to program files. Now in program files Java folder बना हुआ है. Within that I'll go to JDK, and JDK के अंदर bin. तो ये वाला जो location है I'll just copy this, और ये location मैं यहाँ पे set कर दूँगा. So I'll just create a new variable जिसको मैं नाम दूंगा java underscore home, and यहाँ पे मैं उसका value ये print करता हूँ. Then second जो हम लोगों को चाहिए वो है Gradle home. तो अभी Gradle एक folder जो हम लोगों ने starting में use किया था वो C drive में ही है starting में. As you can see, this is Gradle. तो इसका link हम लोग यहाँ पे देंगे. So I'll just create a new variable with the name Gradle home, और यहाँ पे link में I'll just paste this link here. And okay, तो दो बन गए. Then third path which is required is Android home. अभी Android home में थोड़ा कुछ जो variable location है वो change हो सकता है. So let's see. एक न्यू वेरिएबल बनाऊंगा एंड्रॉयड होम. नाउ सो एज यू कैन सी दिस इज द लोकेशन इन माय कंप्यूटर. सी ड्राइव में यूजर्स में एडमिन, दैट इज तिरुप परमार, आई एम एडमिन इन माय कंप्यूटर. उसके अंदर ऐप डेटा होगा. अगर स्टार्टिंग में वो फोल्डर नहीं दिखेगा आपको तो इट माइट बी हिडन वन. तो आपको सिर्फ फोल्डर ऑप्शन में जाके वो सारे हिडन फाइल्स को शो करना है. तो आपको ऐप डेटा वाला फोल्डर मिल जाएगा. देन गो टू लोकल एंड्रॉयड एंड उसके अंदर SDK. तो ये सेम लिंक मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड आई जस्ट पेस्ट इट हियर. तो वैल्यू मैं ये लिंक डालूंगा एंड ओके. नाउ एज यू कैन सी तीन जो पाथ है ये सेट हो गया. उसके बाद लास्ट वाला जो पाथ है वो हम लोगों को सेट करना है. अभी देखो ये कॉमन पाथ जो वेरिएबल है ना, लाइक हियर एज यू कैन सी ये कॉमन वाला जो एक पाथ है इसी के अंदर आपको सारे ऐड करने हैं. नाउ वन मोर थिंग, बहुत बार ये कन्फ्यूजन होता है कि कभी कभी हम लोग यूज़र वेरिएबल में तो कोई एक न्यू वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं, फिर भी कभी कभी वो सेम सॉफ्टवेयर वर्क नहीं करता है. सो नाउ जस्ट फॉर दैट रीज़न मैं यहाँ पे ये जो तीन वेरिएबल्स मैंने ऊपर बनाया वो सेम मैं नीचे भी बना दूंगा, तो प्रॉब्लम नहीं आएगा. कभी भी हम लोग का प्रैक्टिकल प्रॉपर हो जाएगा बहुत सिंपल वे में. तो आई विल जस्ट कॉपी इट एंड्रॉयड होम
यहाँ पे मैं एक न्यू बना देता हूँ एंड्रॉयड होम, और उसके अंदर ये वाला लिंक मैं पेस्ट कर देता हूँ। सो यूजर वेरिएबल एंड सिस्टम वेरिएबल दोनों में मैंने एंड्रॉयड होम बना दिया। सेम वे ग्रेडल होम बना दूंगा मैं। सो यहाँ पे मैं एक न्यू ग्रेडल होम एंड उसका लोकेशन, लोकेशन ये सेम है, एंड ओके सेम वे एंड्रॉयड होम बनाता हूँ। सो ये लिंक मैं कॉपी करता हूँ, न्यू में वैल्यू में ये लिंक आएगा एंड यहाँ पे आएगा एंड्रॉयड अंडरस्कोर होम। आई होप इट इज क्लियर। सो अभी हम लोगों ने तीन वेरिएबल मैंने ऊपर बनाया, एंड्रॉयड ग्रेडल और जावा वाला। सेम वे यहाँ पे मैंने एंड्रॉयड ग्रेडल एंड एक जावा वाला बना दिया। कहाँ गया जावा वाला? एंड्रॉयड ग्रेडल एंड सो हियर आई क्रिएट अ जावा के लिए जावा अंडरस्कोर होम। Now, as you can see, यहाँ पे हम लोग के पास इतने पाथ जो है ये आपको चेक करना है कि आपके कंप्यूटर में होने चाहिए। सो लेट्स सी, मेरे पास ये फ्यू पाथ वेरिएबल्स जो है वो यहाँ पे ऑलरेडी रहेंगे। सपोज मैं चेक करता हूँ, सो यहाँ पे मेरे पास ये वाला जो है npm वाला ये पाथ ऑलरेडी है, बाकी के मैं ऐड कर दूंगा। सी ड्राइव का बिन वाला, देन उसके नीचे jdk का सेकेंड वाला है वो, एंड गिट का बिन वाला। तो ये गिट जो है हम लोगों ने इंस्टॉल किया है, तो आपको सी ड्राइव में ये गिट वाला जो है वो ये ऑलरेडी ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। सो लेट्स सी, यूजर्स में प्रोग्राम फाइल्स में जो यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, प्रोग्राम फाइल्स में आपको गिट मिलेगा, गिट के अंदर बिन मिलेगा। गिट है, गिट के अंदर बिन है। ये कैसे आया? हम लोगों ने जैसे इंस्टॉल किया वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे उसने कैच कर लिया। देन ग्रेडल उसका बिन, प्रोग्राम फाइल्स जावा jdk, अभी jdk भी हम लोग देख लेते हैं, प्रोग्राम फाइल्स जावा jdk एंड ये उसका बिन। तो यहाँ पे मैं वो सेम लोकेशन जो है वो बता देता हूँ। सो यहाँ पे ये मेरा लोकेशन है। उसके बाद गिट सेम है, गिट के अंदर एक cmd होगा वो आपको देना है नेक्स्ट टाइम, प्रोग्राम गिट एंड cmd ये वाला लोकेशन। तो ये भी सेम लोकेशन है, उसके नीचे है node.js। सो प्रोग्राम फाइल्स में होगा node.js, हम लोगों ने node.js ऑलरेडी इंस्टॉल किया है, आपको यहाँ पे मिलेगा। सी एज यू कैन सी node.js एक फोल्डर है मेरे कंप्यूटर में भी, आपने node.js सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया बेस ऑन दैट ओनली। सो node.js उसका एक लिंक देंगे एंड node.js के अंदर देन node modules, ये रहे node modules, उनके अंदर npm होगा एंड उसके अंदर आप देखोगे तो bin नाम का फोल्डर होगा। सो हियर इज bin फोल्डर और इसका लिंक देना है। तो ये सारे लिंक जो है यहाँ पे सेम है। देन उसके नीचे आएगा यूजर्स सी ड्राइव में, यूजर्स यहाँ पे एंड एडमिन, नाउ आई एम एडमिन इन माय कंप्यूटर, तो यहाँ पे ये होगा। उसके अंदर आपको मिलेगा ऐप डेटा, तो यहाँ पे मेरे पास है ऐप डेटा। सी एज यू कैन सी हिडन है ये, तो उसको विजिबल कैसे करेंगे? ऑल्ट एफ, यहाँ पे विंडोज 10 में आपको ऑल टैप करोगे तो ये ऑप्शन आएगा। उसके नीचे यहाँ पे एज यू कैन सी मुझे एक ऑप्शन मिलेगा फोल्डर्स के लिए, ओके फोल्डर्स के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऑप्शंस के अंदर, यू कैन डायरेक्टली व्यू इट फ्रॉम हियर। व्यू में आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिलेगा, ऑप्शंस के अंदर आपको चेंज फोल्डर ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आपको व्यू में जाना है। व्यू में आपको यहाँ पे शो हिडन फाइल्स एंड डोंट शो हिडन फाइल्स ये ऑप्शन मिलेगा, दैट्स इट। सो यहाँ पे ऐप डेटा, सो ऐप डेटा एज यू कैन सी यहाँ पे हम लोगों के पास ऑप्शन होगा ही।
So within this app data, we have to go to roaming, and roaming के अंदर as you can see, we have to check npm. तो ये npm जो है वो already यहाँ पे है. I'll just copy it and इसको मैं यहाँ पे लिंक में बता देता हूँ कि हम लोगों को ये वाला लिंक required है. Sorry, last वाला. So I think we are already done with जो जो लिंक्स required है. Now अब ये वाले सारे पाथ हम लोग सेट कर देंगे. सो ये मैं सारे पाथ जो है यहाँ से कॉपी करता हूँ, कॉपी, एंड हम लोग के एनवायरनमेंट वेरिएबल में एज यू कैन सी यहाँ पे थोड़े बहुत जो है npm रोमिंग वाला है, तो मैं यहाँ पे एडिट करता हूँ और आई कैन यहाँ पे मैं एडिट टेक्स्ट लिखूंगा, ऐसा कुछ ऑप्शन आएगा जहाँ पे मैं लास्ट में जाऊँगा, एकदम सेमी कोलन डालूंगा एंड उसके बाद जो भी लिंक्स हम लोगों ने कॉपी किए वो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया. आई होप इट इज़ क्लियर. सो यहाँ पे ग्रेडल वाला एक हो गया, ओके लेट्स सी. सो यहाँ पे बिन आ गया. उसके नीचे अगर आपको और कोई चाहिए तो यहाँ पे मैं इसको और कोई ऐड कर सकता हूँ सेम वे में. सो आई जस्ट ऐड ऑल दी पाथ. So as you can see, we need to set 7 path Gradle bin program like this. यहाँ पे मैंने ये 7 path set कर दिए हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. Now ये same way में just कि कोई confusion या problem create ना हो, तो इसके लिए ये same जो है ना path, वो मैं यहाँ पे नीचे system variable में भी add कर दूँगा, so that practical में आगे कहीं पे भी problem ना आए. So path में जाऊँगा मैं यहाँ पे. सो एज यू कैन सी यहाँ पे ऑलरेडी थोड़े बहुत पाथ है, बाकी के मैं ऐड कर दूंगा. लेट्स सी. सो एज यू कैन सी यहाँ पे भी मैंने वो 7 लिंक्स ऐड कर दिए हैं. जो 7 लिंक्स यहाँ पे है वो सेम मैंने वहाँ पे ऐड कर दिए. जो नहीं थे वो ऐड किए, थोड़े बहुत पहले से थे यहाँ पे वो मैंने ऐड नहीं किया है. यहाँ पे बहुत सारे जो लिंक्स है वो मैंने बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डाल दिए हैं. आपको एक बार सेम वे में जैसे मैंने चेक किया ऐसे आपको चेक करना है इसको सिस्टम वेरिएबल को. दैट मच डिफिकल्ट. सो ये 7 लिंक्स मैंने यहाँ पे डाल दिए. फर्स्ट ग्रेडल बिन लगेगा, सो ये ग्रेडल बिन है. नेक्स्ट जो है JDK का लिंक लगेगा, ये JDK का लिंक है. देन उसके बाद गिट के अंदर बिन का लिंक लगेगा, सो ये गिट के अंदर बिन का लिंक है. देन गिट CMD, सो गिट CMD. उसके बाद Node.js, सो हियर इट इज़ Node.js. उसके बाद जो है Node.js के अंदर नोड मॉड्यूल्स npm bin, सो Node.js के अंदर नोड मॉड्यूल्स npm bin. एंड लास्ट में जो है App data roaming npm, वो भी यहाँ पे ऐड कर दिया. तो आई थिंक पाथ सेट करने का जो भी पार्ट है वो कंप्लीट कर दिया. आई जस्ट सेव इट, ओके ओके एंड क्लोज इट. नाउ टू इंस्टॉल कोर्डोवा आपको ये कमांड जो है ये लिखना पड़ेगा. सो आई जस्ट कॉपी दिस कमांड npm install -g कोर्डोवा एंड आई जस्ट पेस्ट इट हियर. npm install -g Cordova and press enter. तो as you can see अभी जो Cordova है ये अभी install होगा. Remember अगर path proper set नहीं हुए होंगे तो Cordova install नहीं होगा. And second thing, keep your internet on, बहुत ज़रूरी है. थोड़े बहुत packages अगर कुछ missing है तो वो वहाँ से install करेगा. As you can see यहाँ पे देखो ये जो है ना Cordova installation पे गया है, तो ये ऐसा कुछ आपको screen दिखेगा जहाँ पे ये installation proper way में start हो गया. एंड एक बार जैसे ये complete होगा आपको एक final message आएगा, तो complete होना बहुत ज़रूरी है. Let's see, installation start हो गया. Remember it will take some time to install. Based on your internet speed और computer कितना slow या fast है वो थोड़ा time लेगा, तो you have to be patient. So we are almost done with installation. It will take some time. As you can see ये final installation complete हो गया यहाँ पे. तो अभी हम लोगों को ऐसा कुछ window आएगा, ये final ऐसा कुछ installation आपको बताएगा which are the things it is installed for Cordova. तो ऐसा कुछ आपको बताएगा और उसके बाद finally आपका जो pointer है वो वापस नीचे आ जाएगा विदाउट एनी एरर, मतलब Cordova जो है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया. अभी हम लोग नेक्स्ट वाला स्टेप फॉलो करते हैं. नेक्स्ट जो स्टेप है इसके अंदर आपको सिर्फ चेक करना है कि नोड प्रॉपर इंस्टॉल हुआ है कि नहीं. तो उसके लिए वी नीड टू टाइप हियर नोड एंड वर्जन चेक करो उसका -v वर्जन. तो हम लोग को यहाँ पे नोड का वर्जन बता रहा है 6.10 समथिंग.
और उसके बाद अभी आपको और एक वर्जन चेक करना पड़ेगा और वो है npm वर्जन, तो वो भी यहाँ पे बता रहा है प्रॉपरली। उसके बाद जो है I'll check Cordova वर्जन जो अभी हम लोगों ने इंस्टॉल किया, तो यहाँ पे मुझे Cordova का यस करेंगे हम लोग। ये आपको बता रहा है कि Cordova जो है आप जो भी कुछ यूज करोगे Cordova को उसका स्टेटिस्टिक्स रिपोर्ट जो है वो आगे सेंड कर सकता है, यूसेज स्टेटिस्टिक्स। सो नथिंग मच, यस कर दो। और यहाँ पे देखो 7.0.1 मुझे ये Cordova का वर्जन बता रहा है। आफ्टर दिस नाउ मुझे जो प्रैक्टिकल करना है वो मुझे, मैंने एक फोल्डर बना दिया जो Cordova का प्रोजेक्ट जो मैं बनाऊंगा वो कहाँ पे बनेगा, तो लोकल ड्राइव ई के अंदर, मेरे पास ई ड्राइव है तो ई के अंदर मैंने एक फोल्डर बना दिया Cordova प्रैक नाम का। अभी आपको टर्मिनल से भी वहां पे ही जाना है, तो टर्मिनल से ड्राइव कैसे चेंज करेंगे, जस्ट टाइप हियर ई ड्राइव। तो देखो मैं ई ड्राइव में आ गया। नाउ विल यूज सीडी कमांड, सीडी स्टैंड्स फॉर चेंज डायरेक्टरी, और सीडी लिखने के बाद अभी मैं जो है ना यहाँ पे जो डायरेक्टरी में मुझे जाना है उसका मैं नाम लिखूंगा, तो मुझे जाना है Cordova _ प्रैक वाले डायरेक्टरी में, तो मैं वो पर्टिकुलर डायरेक्टरी में आ गया। नाउ वी हैव टू टाइप अ कमांड जिसके थ्रू हम लोग Cordova प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। लेट्स सी। सो एज यू कैन सी ये जो कमांड है आपको लिखना पड़ेगा अभी Cordova क्रिएट। क्या क्रिएट करना है, मुझे एक ऐप क्रिएट करना है, तो आई हैव जस्ट रिटन हियर माय ऐप। देन हम लोगों ने यहाँ पे जो Cordova है उसके लिए कमांड लिखा io.cordova.hello_cordova एंड यहाँ पे Cordova ऐप, ये ऐसा मैं लिखूंगा और उसके बाद आई जस्ट नीड टू प्रेस एंटर। तो जैसे ही मैं एंटर क्रिएट लिखूंगा, अगर आपने कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं किया है तो आपको ऐसा मैसेज आएगा क्रिएटिंग अ न्यू Cordova प्रोजेक्ट, और उसके साथ अगर आप देखोगे ये जो मैंने Cordova प्रैक नाम का फोल्डर बनाया था ई ड्राइव के अंदर, उसके अंदर ये मैं माई ऐप जो यहाँ पे मैंने कमांड में लिखा था माई ऐप वो नाम से यहाँ पे एक फोल्डर बन गया, और उसके अंदर बहुत सारे फोल्डर्स एंड फाइल्स यहाँ पे क्रिएट हो गए, मतलब Cordova प्रोजेक्ट जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो गया। आई होप ये क्लियर है। अभी उसके बाद जो है हम लोगों को आगे नेक्स्ट स्टेप पे जाते। सो देखो यहाँ पे अभी हम लोगों ने क्या किया, Cordova प्लेटफॉर्म एड एंड्रॉयड लिखा, मतलब Cordova जो एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाने के लिए सेटअप है इसके थ्रू हम लोग बहुत सारे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर मोबाइल ऐप बना सकते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पे बोला है Cordova, और Cordova का जो प्लेटफॉर्म है वो ऐड करो किसके ऊपर, एंड्रॉयड के ऊपर ऐड करो। हम लोग विंडोज के ऊपर, ब्लैकबेरी के ऊपर, किसी के भी ऊपर कर सकते हैं, बट विल स्टार्ट विद एंड्रॉयड। क्यों? बिकॉज हम लोगों ने एंड्रॉयड SDK यूज करेंगे और एंड्रॉयड स्टूडियो भी डाला हुआ है, तो इट इज बेटर टू स्टार्ट विद एंड्रॉयड ओनली। तो हम लोगों ने यहाँ पे लिखा Cordova प्लेटफॉर्म एड एंड्रॉयड एंड जस्ट प्रेस एंटर। अभी यहाँ पे ये जो है ये मेन स्टेप है, अगर आपने लिंक प्रॉपर दिया है तो यहाँ पे वो प्रॉपरली क्रिएट होगा। लेट मी जस्ट चेक, जस्ट अ सेकंड ना, जस्ट अ स्मॉल चेंज कि आपको है ना ये कमांड लिखने के पहले यू हैव टू गो टू दिस डायरेक्टरी, दैट इज जो नाम का हम लोगों ने डायरेक्टरी बनाना, यहाँ पे हियर वी हैव इन अंडर Cordova प्रैक हम लोगों का माई ऐप नाम का एक डायरेक्टरी बना माई ऐप, तो आपको पहले माई ऐप वाली डायरेक्टरी में जाना है और उसके बाद आपको ये कमांड लिखना है, दैट इज Cordova प्लेटफॉर्म एड एंड्रॉयड एंड देन प्रेस एंटर। तो अभी आप देखोगे तो ये हम लोगों का यूजिंग Cordova दिख रहा है आपको, तो ये जो है ना ये अभी हम लोगों का जो सक्सेसफुली एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म एड होना स्टार्ट हो गया। जस्ट अ स्मॉल मिस्टेक कि यहाँ पे हम लोगों को फोल्डर में जाना था, उसकी वजह से यहाँ पे एरर आ गया। नाउ इट इज स्टार्टेड, लेट्स सी। अभी एंड्रॉयड जो है ये हम लोग यूज कर रहे हैं Cordova से मोबाइल ऐप बनाने के लिए, सो इट विल टेक सम टाइम। रिमेंबर इसके अंदर ये प्रैक्टिकल्स में स्टार्टिंग में फर्स्ट टाइम जब भी आप क्रिएट करोगे तो थोड़ा टाइम लेता है, इट इज टाइम कंज्यूमिंग प्रैक्टिकल, बट एक बार अगर सक्सेसफुली फर्स्ट टाइम अगर एक ऐप सक्सेसफुली बन गया उसके बाद सारे प्रॉपरली वर्क करेंगे। सो फर्स्ट टाइम इट इज प्योरली बेस्ड ऑन आपका कंप्यूटर का कैपेसिटी कितना है, उसके हिसाब से कम या ज्यादा टाइम लेगा। समटाइम्स यू कैन जस्ट से कि 3 to 4 hours कभी कभी चले जाएंगे जस्ट टू स्टार्ट वर्किंग विद दिस प्रैक्टिकल। देखो आपको ऐसा बताएगा वो यूजिंग Cordova, फेच Cordova, उसके बाद क्रिएटिंग Cordova प्रोजेक्ट, एडिंग एंड्रॉयड जहाँ पे पाथ बता रहा है, और यहाँ पे देखो उन्होंने ये जो भी है ना कुछ ये सब आपको यहाँ पे बताएगा कि
कि ये कोडुआ प्लगइन व्हाइटलिस्ट ये आना बहुत जरूरी है। अगर ये व्हाइटलिस्ट आएगा, ये प्लगइन्स व्हाइटलिस्ट अगर आपको दिखेंगे, इसी के ऊपर हम लोगों का जो ऐप है वो ऑन होगा, तो ये बहुत जरूरी है। ये देखो मेरे कंप्यूटर में ये सक्सेसफुली ऐड हो गया। अगर आपके कंप्यूटर में नहीं हुआ है तो आपको जाके एक बार वापस पाथ चेक करना पड़ेगा। सो लेट्स सी, आगे नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं अभी हम लोग। सो नाउ वी हैव टू राइट दिस कमांड कोडुआ बिल्ड एंड्रॉइड। एक बार आपने ये कमांड लिखा सक्सेसफुल एंड्रॉयड ऐड करने के बाद, आफ्टर क्रिएट प्लेटफॉर्म ऐड एंड्रॉयड के बाद अगर ये सक्सेस आ रहा है, उसके बाद यू हैव टू राइट दिस कमांड कोडुआ बिल्ड एंड्रॉयड एंड प्रेस एंटर। तो यहाँ पे अभी ये जो है आपका प्रोजेक्ट एप्लीकेशन जो है वो बिल्ड होना स्टार्ट होगा। ओके नाउ कभी कभी ये एरर आ जाता है, दिस इज जस्ट स्मॉल मिस्टेक कि यहाँ पे एनवायरमेंट वेरिएबल में जो जावा होम है इसके अंदर आपको सिर्फ यहाँ तक का ही पाथ देना है, बिन वाला पाथ नहीं देना है। तो मैं यहाँ दोनों जगह पे सेम चेंज का अप्लाई कर देता हूँ। आई विल जस्ट चेंज द लिंक लाइक दिस एंड ओके एंड अगेन ओके। और अभी ये सेम चीज़ जो है हम लोग वापस ट्राई करते हैं। सो कोडुआ बिल्ड एंड्रॉयड। ओके सो एक बार आपका जावा का जो मैंने बोला उतना ही चेंज करना है, और उसके बाद न्यू टर्मिनल न्यू कमांड प्रॉम्प्ट चालू करके यू जस्ट नीड टू टाइप दिस कमांड एंड एज यू कैन सी ऐसा बिल्ड सक्सेसफुल ऐसा एक आपको मैसेज आएगा। सो ये आपका प्रोजेक्ट जो है वो डेवलप हो रहा है, ये डाउनलोड एज यू कैन सी ये डाउनलोड कर रहा है सर्टेन चीज़ें, और अगर आपका इंटरनेट बंद है तो फिर ये डाउनलोड सक्सेसफुल नहीं होगा, और अगर सक्सेसफुल नहीं हुआ तो लास्ट में बिल्ड जो है वो फेल हो जाएगा, रिमेंबर दिस। सो देखो मैंने यही सेम कमांड लिखा है कोडुआ बिल्ड एंड्रॉयड, अगर वो जावा का पाथ वाला अगर एरर आता है यूजर्स नीड टू मेक अ चेंज, जहाँ पे मैंने चेंज किया कि जावा होम के अंदर आपको फाइनली यहाँ पे एनवायरमेंट वेरिएबल में जावा होम में आपको बिन का लोकेशन नहीं देना है लास्ट में, दैट्स इट, उतना ही चेंज है बस और कुछ भी नहीं है। और फाइनली आपको एक बार वेरिएबल में जैसे ही आपने चेंज किया उसके बाद आपको वो सेम कमांड प्रॉम्प्ट बंद करके दूसरा कमांड प्रॉम्प्ट में वापस जैसे मैंने यहाँ पे किया नया कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, और उसके बाद मैं वो सेम ये जो हम लोग का प्रोजेक्ट फोल्डर है वहाँ पे गया और वहाँ पे मैंने फिर वो सेम कमांड लिखा एंड नाउ इट इज सक्सेसफुली बिल्डिंग माई प्रोजेक्ट। ये बिल्ड सक्सेसफुल आया एंड नाउ इट इज डाउनलोडिंग few things from online site from Gradle as you can see। So it will download many things as you can see, बहुत कुछ वो download कर रहा है, तो जब तक download complete नहीं होगा आपको ऐसे कुछ आते रहेगा। okay so finally एक बार download complete हो गया आपको ऐसा कुछ नीचे मैसेज बताएगा, ये देखो अगर आप देखोगे बिल्ड सक्सेसफुल आया, पाथ चेंज करने के बाद मैंने न्यू कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, फिर मैं वापस वो सेम प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में गया, उसके अंदर अपना जो एप्लीकेशन वाला था वहाँ पे, और वहाँ पे फिर मैंने ये कमांड लिखा कोडुआ बिल्ड एंड्रॉयड एंड बिल्ड सक्सेसफुल आने के बाद ये जो भी फाइल्स है जो डाउनलोड करने के बाद वो अनजिप करेगा, आपको ऐसा कुछ मैसेज आएगा, और एक बार टास्क कंप्लीट होने के बाद वो वापस पॉइंटर जैसे ही आ जाएगा फिर हम लोग आउटपुट चेक करेंगे। सो दिस इज़ द एग्जैक्ट वे, अगर यहाँ पे आपको कुछ मिस्टेक आ रहा है दैट मीन्स आपको वापस स्टेप्स जो है वो वापस चेक करने पड़ेंगे, कहीं पे तो कुछ मिस्टेक हो सकता है। ओके नाउ इट टेक सम टाइम, हाँ स्टार्टिंग में फर्स्ट टाइम जब भी हम लोग ये प्रोजेक्ट पे प्रैक्टिकल पे वर्क करते हैं वो थोड़ा ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, तो यहाँ पे भी मेरे कंप्यूटर पे भी ये टाइम ले रहा है। सो लेट्स वेट सम टाइम, अभी हम लोगों को फाइनल जो आउटपुट है वो मिलेगा वंस इट्स डन डाउनलोडिंग अदर थिंग्स। एज यू कैन सी बहुत का सारी चीज़ें वो डाउनलोड कर रहा है फिलहाल और भी, तो ये जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट होगा फिर हम लोग अपना आउटपुट चेक कर सकते हैं। सो लेट्स वेट टिल इट कंप्लीट्स द डाउनलोड ऑल द रिक्वायर्ड पैकेजेस विच आर रिक्वायर्ड टू स्टार्ट और बिल्ड आर एप्लीकेशन मोबाइल एप्लीकेशन। सो ये इंटरनेट बहुत ज़रूरी है, अगर फर्स्ट टाइम अगर आपने इंटरनेट ऑन नहीं रखा तो ये सारे पैकेजेस डाउनलोड नहीं होंगे, और अगर डाउनलोड फेल हो गया तो आपका बिल्ड जो है वो भी सक्सेसफुल नहीं होगा। सो उसके लिए थोड़ा इंटरनेट कनेक्शन प्रॉपर रहना चाहिए, बहुत ज़रूरी है ये। सो एज यू कैन सी बहुत ज़्यादा पैकेजेस वो डाउनलोड कर रहा है ऑनलाइन।
सो एज यू कैन सी बहुत सारे फाइल्स उसने डाउनलोड किए. नाउ ये जो एरर आया है इसका मेन रीज़न है कि SDK जो मैंने डाउनलोड किया है, आई मीन एंड्रॉयड स्टूडियो जो डाउनलोड हुआ है, इंस्टॉल किया मैंने, उसके अंदर थोड़े बहुत चीज़ें जो है मिसिंग थे, जैसे SDK, AVD मैनेजर, SDK मैनेजर, ये सब मिसिंग थे. तो मैं अभी वो सेम चीज़ जो है ये अभी यहाँ पे कॉपी कर रहा हूँ. सो वंस वी आर डन विद दिस, तो उसके बाद जो भी ये रिक्वायर्ड लाइसेंस डिमांड कर रहा है SDK कंपोनेंट के लिए, वो लाइसेंस उसको मिल जाएगा. सो इट जस्ट बिकॉज ऑफ स्प्यू फोल्डर्स आर मिसिंग अंडर एंड्रॉयड SDK फोल्डर, उसकी वजह से ये जो हम लोगों का फाइनल ऐप है उसका आउटपुट नहीं आया. सो लेट्स सी, एक बार ये कॉपी हो जाए उसके बाद मैं वापस वो सेम कमांड ट्राई करूँगा. और ये सेम एरर जो है वो बहुत लोगों को आ सकता है. सो लेट्स सी. नाउ एज यू कैन सी, SDK मेरा फोल्डर जो था प्रीवियस, उसके अंदर थोड़े बहुत फाइल्स एंड फोल्डर्स मिसिंग थे जो मैंने अभी यहाँ पे कॉपी कर लिए हैं. दूसरे मेरे पास SDK का एक सेटअप था उसमें से. और डोंट वरी, अगर आपके कंप्यूटर में भी ये प्रॉब्लम आता है तो कहाँ से डाउनलोड करना है वो मैं लिंक जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, सो दैट यू कैन डाउनलोड इट फ्रॉम देयर. और वो सेम SDK का फोल्डर जो है आपको ये लिंक पे रख दो, आप इजीली उसके साथ वर्क कर सकते हो. तो लास्ट टाइम हम लोगों का ये जो कमांड फेल हो गया था, एज यू कैन सी, फर्स्ट हम लोगों ने ये कुछ तो कमांड लिखा था यहाँ पे, दैट इज फर्स्ट हम लोग एक पाथ का हम लोगों को प्रॉब्लम आया था जावा का. तो हम लोगों ने क्या किया, फिर जो जावा होम वाला पाथ था उसको चेंज किया. देन हम लोग ई ड्राइव में जो प्रोजेक्ट फोल्डर है उसमें गए, उसमें फिर हम लोगों का ऐप वाला जो फोल्डर है उसमें, और वहाँ पे जाके कोडवा बिल्ड एंड्रॉयड ये कमांड लिखा था. उसके बाद बहुत सारे पैकेजेस यहाँ पे डाउनलोड हुए थे एज यू कैन सी. और लास्ट में उसको एक SDK मैनेजर जो होता है वो नहीं मिला वहाँ पे, SDK कंपोनेंट क्यों नहीं मिला, बिकॉज यहाँ पे ये जो SDK मैनेजर जो है ये वाला फाइल एप्लीकेशन जो है वो भी मेरा मिसिंग था. तो मैंने वो सेम कॉपी कर लिया और अभी मैं वापस वो सेम कमांड ट्राई करता हूँ, कोडवा बिल्ड एंड्रॉयड, तो अभी ये सक्सेसफुल होना चाहिए. लेट्स सी. सो प्रीवियस जो ऑप्शन आ रहा था वो सेम ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे अभी वापस से, एंड अभी वो वापस जो चीज़ें रिक्वायर्ड है वो डाउनलोड करेगा. ओके, लेट्स होप फॉर द बेस्ट. अभी ये टाइम तो होना चाहिए ये सेम प्रैक्टिकल. बहुत सारे पाथ हम लोग सेट करते हैं ना, तो कभी कभी थोड़े थोड़े कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से कहीं ना कहीं थोड़ा कुछ मिस्टेक हो जाता है. किसी किसी का ये सेम जो प्रोजेक्ट मैंने बताया वो फर्स्ट टाइम में हो जाएगा, और किसी किसी का थोड़ा कुछ मेरे जैसे एरर्स आएंगे, तो आपको उसके साथ वर्क करना है जैसे मैंने बताया वैसे. डोंट वरी, ऐसा कुछ इम्पॉसिबल नहीं है, खाली थोड़ा टाइम लगता है उसको वर्क होने के लिए, नथिंग एल्स. सो एज यू कैन सी, यहाँ पे फाइनली जब ही प्रोजेक्ट थोड़े डाउनलोड हो जाएंगे उसके बाद जो बाकी के SDK के अंदर फाइल्स मिसिंग थे वो मैंने यहाँ पे डाल दिए, तो उसके बाद ऐसा कुछ आपको फेचिंग दिखेगा फाइल्स जो वो यूज़ करेगा अपना कोडवा प्रोजेक्ट बिल्ड करने के लिए. सो ये वो सेम प्रोसेस हो रहा है नाउ. लास्ट टाइम ये नहीं हुआ था बिकॉज SDK फोल्डर जो है, SDK मैनेजर जो है, उसके अंदर थोड़े बहुत फोल्डर्स एंड फाइल्स मिसिंग थे, दैट्स वाई. सो फाइनली एज यू कैन सी यहाँ पे उसने जो है हम लोगों को बता दिया, APK जो है वो बिल्ड हो गया है ना. टोटल 4 मिनट्स लगे, कितना टाइम लगा वो बता रहा है, बिल्ड सक्सेसफुल आ गया. ये बार कोई भी एरर नहीं आया एज यू कैन सी. लास्ट टाइम हम लोगों को ये एरर आ रहा था जैसे मैंने आपको बताया, ये एरर आया उसके बाद ये मैंने वापस वो कमांड लिखा, कभी कमांड लिखा मेरा SDK फोल्डर के अंदर जो फोल्डर्स एंड सब फाइल्स मिसिंग थे वो यहाँ पे मैंने कॉपी कर दिए है, बस इतना ही किया है. और ये कहाँ से कॉपी किया, तो मेरे पास एक एंड्रॉयड ये फोल्डर जो है मैंने डाउनलोड किया है लिंक से. वो कौन सा लिंक है मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में बता दूंगा. तो ये आप देखोगे तो इसके अंदर SDK के अंदर जो जो फोल्डर्स है सारे मैंने ये SDK फोल्डर को मेरे कंप्यूटर में जो SDK फोल्डर था उससे रिप्लेस कर दिया, बस और कुछ भी नहीं किया मैंने. और उसके बाद ये मेरा जो बिल्ड है ये सक्सेस हो गया, थोड़े बहुत पैकेजेस उसने ऑनलाइन डाउनलोड किए और उसके बाद यहाँ पे उसने ये जो भी चीज़ है वो यहाँ पे कंप्लीट कर दिया. आई होप ये जो भी मैंने आपको बताया ये क्लियर है. अभी हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे. नाउ एक बार अगर आपका जो मैंने बताया ये जैसे अगर बिल्ड सक्सेस आ गया, ऐसा बिल्ड सक्सेस अगर मैसेज आ गया, तो यहाँ पे देखो ये लिंक बताया हुआ है ई ड्राइव में मेरा जो फोल्डर मैंने बनाया था उसके अंदर आपको ये फाइल मिलेगा. तो सेम लिंक मैंने यहाँ पे बताया और वो सेम चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो ये फोल्डर में,
ये जो है ना ये फाइल क्रिएट हो गया, अगर ये एपीके फाइल क्रिएट हो गया मतलब अब तक हम लोगों ने जो भी मेहनत किया है ना वो सक्सेस हो गया। उसके बाद अभी हम लोगों को नेक्स्ट स्टेप पे जाना है जहाँ पे हम लोग एम्यूलेटर ऐड करेंगे। एम्यूलेटर ऐड करना मतलब हम लोग के पास ये जो भी आउटपुट हम लोग चेक करेंगे ना, ये डायरेक्ट हम लोग जो फिजिकल हम लोग मोबाइल यूज़ कर रहे हैं उस पर ना चेक करते हुए सबसे पहले हम लोग मोबाइल में जो एक कंप्यूटर में ऐसे एक एम्यूलेटर्स आते हैं, जैसा आपको मोबाइल दिखता है वैसा ही वहाँ पे आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे अपना मोबाइल दिखेगा जहाँ पे आपको ये आउटपुट दिखेगा, तो वैसा एम्यूलेटर अभी जो है वो हम लोग चेक करेंगे, उसके ऊपर चेक करेंगे। तो अभी ये जो आउटपुट है ये आपका कहाँ पे दिखना चाहिए, एम्यूलेटर पे। लेट्स गो फॉर एडिंग एन एम्यूलेटर। सो कैसे ऐड करते हैं मैं आपको स्टेप बताता हूँ, यहाँ पे ही सेम कीप फॉलोइंग दिस। सो नाउ मैं सबसे पहले ये जो कमांड प्रॉम्प्ट है इसको ऐसे ही रहने देता हूँ और एक न्यू कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ। सो ये मैंने न्यू कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, यहाँ पे मैं कोड लिखूंगा हम लोगों का जो एम्यूलेटर ऐड करना है उसके लिए। लेट्स सी, सबसे पहले आपको एक लोकेशन में जाना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको ये जो यूज़र है इसमें से बाहर आना पड़ेगा। तो बाहर आने के लिए हम लोग लिखते हैं cd ... ओके, ऐसा कुछ कमांड लिखते हैं हम लोग। So, मुझे कौन से लोकेशन पे जाना है ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये आपको दिख रहा है ये जो SDK का लोकेशन है ना, ये लोकेशन पे हम लोगों को जाना है कमांड प्रॉम्प्ट से। ओके, ये लोकेशन पे जाना है। मेरे कंप्यूटर में सी ड्राइव यूजर्स के अंदर तिरुप परमार नाम का यूजर है, दैट इज मेरा। देन ऐप डेटा है, लोकल है, एंड्रॉयड है एंड SDK है। तो यहाँ से मैं लिखूंगा CD एंड ये पूरा पाथ जो है मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। तो उसमें लास्ट में मुझे ये वाला जो लिंक है ये लिखने की जरूरत नहीं है बिकॉज मैं ऑलरेडी यूजर्स में हूँ। तो मैंने क्या लिखा, तिरुप परमार ऐप डेटा। तो देखो मैं ये सेम लोकेशन में आ गया, क्लियर है, ये सेम लोकेशन में आ गया, ये बहुत ज़रूरी है। इसके बाद अभी सुनाओ, अभी हम लोगों को ये आप देखोगे SDK के अंदर हम लोग चले गए कमांड प्रॉम्प्ट से, यहाँ पे ये कमांड प्रॉम्प्ट से हम लोग SDK तक पहुँच गए SDK वाले फोल्डर पे। अभी SDK वाले फोल्डर में अगर आप देखोगे टूल्स है और एक है AVD मैनेजर जिसका हम लोगों को यूज़ करना है। ओके, तो आपको कमांड क्या लिखना है अभी टर्मिनल पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने कमांड लिखा tools/android create avd -n my avd। अगर ये क्रिएट हो गया तो फिर हम लोगों का एम्यूलेटर ऐड होगा। एम्यूलेटर ऐड करने के लिए ये कमांड्स लिखने पड़ेंगे। सो आई जस्ट प्रेस एंटर नाउ। तो ये अभी जो है ये एज यू कैन सी यहाँ पे वो क्या कर रहा है, सेम चीज़ ऐड करने की ट्राई कर रहा है। सो यहाँ पे आपको ये दो चीज़ दिखने चाहिए, याद रखिए ये दो चीज़ दिखने चाहिए, एक है सिस्टम इमेज एंड्रॉयड, ऐसा कुछ आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये सेम चीज़ आने चाहिए। अगर ये सेम चीज़ नहीं आ रहा मतलब कुछ तो एरर है। ओके, अभी यहाँ पे आपको एक एरर बता रहा है, पैकेज पाथ नॉट स्पेसिफाइड। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को पैकेज मिल गया, कौन सा पैकेज हम लोग को यूज़ करना है, सिस्टम इमेजेस देन एंड्रॉयड -25 गूगल APIs x86। सो ये सेम मैं जो है यहाँ पे लोकेशन दे दूंगा अभी। सो आई जस्ट टाइप अ कमांड, ये सेम रहेगा, इसके आगे हम लोगों को लिखना है -k सो एज यू कैन सी ये सेम चीज़ मैंने लिख दिया है। यहाँ से हम लोगों का कमांड है पूरा टूल्स एंड्रॉयड क्रिएट AVD -n my AVD और उसके बाद अभी यहाँ पे एरर बता रहा थी पैकेज स्पेसिफाई नहीं किया है, तो मैंने यहाँ पे पैकेज स्पेसिफाई कर दिया, कैसे, -k डाला जिससे के थ्रू हम लोग पैकेज स्पेसिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे दो पैकेजेस बता रहा था वो, सिस्टम इमेज एंड्रॉयड 24 एंड 25, तो मैंने यूज़ किया एंड्रॉयड 25 x86, ये सेम मैंने डाल दिया। अभी मैं सिर्फ एंटर प्रेस करूँगा। सो यहाँ पे ये मैंने एंटर प्रेस कर दिया। सो एज यू कैन सी अब वो क्या कर रहा है, देखो इनवोकिंग, अभी हम लोगों का जो एम्यूलेटर है वो ऐड होने का यहाँ पे स्टार्ट हो गया प्रोसेस। सो यहाँ पे अभी मुझे पूछ रहा है डू यू वांट टू क्रिएट अ कस्टम हार्डवेयर प्रोफाइल, तो अभी हम लोगों को कस्टम हार्डवेयर प्रोफाइल क्रिएट नहीं करना है, तो मैं यहाँ पे नो टाइप करूँगा। बस इतना ही करना है और उसके बाद आप अगर देखोगे वो प्रोसेस करके वापस आपको यहाँ पे लाके छोड़ देगा। सो हम लोगों का जो अभी तक हम लोगों ने जो स्टेप्स फॉलो किए वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गए। नाउ हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। सो एज यू कैन सी अभी हम लोगों को ये कमांड लिखना है tools/android avd। तो आपको ये कुछ
कमांड बताएगा कि एवीडी जो हम लोग क्या सपोर्ट में लिख सकते हैं, एवीडी मैनेजर डॉट बैट फाइल है, ये सब थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे दिया। अभी हम लोग मेन जो है ना वो हम लोगों का कमांड लिखेंगे। यहाँ पे आपको लिखना है लिस्ट एवीडी टूल्स एंड्रॉइड लिस्ट एवीडी। सो यहाँ पे आपको वो बता रहा है इन्वोकिंग, देखो अवेलेबल एंड्रॉइड वर्चुअल डिवाइसेस, कौन से वर्चुअल डिवाइसेस अवेलेबल है वो बता रहा है। टारगेट गूगल मैप्स हो सकता है, एंड्रॉयड कौन सा अवेलेबल है वो बता रहा है। तो यहाँ पे हम लोगों को सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया है उसने। एम्युलेटर जो यूज होगा, मतलब एक जो वर्चुअल फोन आएगा, रियल नहीं, कंप्यूटर के अंदर जो फोन आएगा उसके ऊपर क्या क्या सेटिंग्स हो सकते हैं, क्या क्या चीज हम लोग यूज कर सकते हैं, वो यहाँ पे बताया हुआ है। नाउ हम लोगों ने पहले वाला जो कमांड प्रॉम्प्ट था वो बंद नहीं किया था मैंने, अगर आपको याद रहेगा। ये देखिए दो कमांड प्रॉम्प्ट ओपन है, एक जहाँ पे हम लोगों ने एड एंड्रॉयड लिखा था और उसके बाद बहुत सारे पैकेजेस डाउनलोड हुए थे, और सेकेंड जिसके ऊपर हम लोगों ने एवीडी वाले कमांड लिखे। ओके तो अभी आपको एम्यूलेटर चालू करने के लिए ये जो है ना ये लोकेशन पे जाना पड़ेगा। अगर आप सेम कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर रहे हो नो प्रॉब्लम, ई ड्राइव लिखिए, फिर सीडी स्पेस आपका कंप्यूटर में प्रोजेक्ट का जो फोल्डर नेम है वो लिखिए, ये पर्टिकुलर लोकेशन पे आ जाइए, सीडी स्पेस ये लोकेशन डाल दो तो आप वो लोकेशन पे आ जाएंगे। सीडी मीन्स चेंज डायरेक्टरी। और उसके बाद अभी मैं जो यहाँ पे कमांड लिख रहा हूँ वो सेम आपको वहां पे कमांड टाइप करना है एम्यूलेटर ऐड करने के लिए। तो एज यू कैन सी ये कमांड आपको लिखना है, दिस इज द कमांड व्हाट यू हैव टू राइट, कोडोवा एम्यूलेट एंड्रॉयड एंड जस्ट प्रेस एंटर। और यहाँ पे अभी वो एम्यूलेटर ऐड करने के लिए प्रोसेसिंग चालू कर देगा। देखिए बहुत सारे पैकेजेस उसने किए, बिल्ड सक्सेसफुल आ गया, एंड्रॉयड होम दूसरा चेक किया उसने। अभी आपका एंड्रॉयड देखिए यहाँ पे ये जो है ना एम्यूलेटर चालू करने के लिए ऐसा एक दूसरा स्क्रीन आएगा, ये बहुत जरूरी है। अगर ये स्क्रीन आ गया मतलब आपका एम्यूलेटर जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, दिस इज द फाइनल आउटपुट। इतना जो हम लोगों ने मेहनत किया है वो ये आउटपुट आने के लिए है। तो यहाँ पे वो अभी एम्यूलेटर जो है वो स्टार्ट कर रहा है, जस्ट वेट फॉर इट। कभी कभी अगर आपका कंप्यूटर स्लो है तो ये थोड़ा ज्यादा टाइम लेगा। देखिए एंड्रॉयड एम्यूलेटर स्टार्ट हो रहा है एंड दिस इज द एम्यूलेटर जो हम लोगों को मिला। सो यहाँ पे हम लोगों ने जो माई एवीडी लिखा और उसके बाद जो एम्यूलेटर आया, ऐसा कुछ एम्यूलेटर दिखेगा। इसके ऊपर और चीजें दिखने के लिए थोड़ा कभी टाइम लेता है। ओके सो थोड़ा अगर स्लो रहेगा तो उसमें टाइम लेगा वो, ऐसा कुछ हम लोगों को एम्यूलेटर आएगा। और फाइनली ऐसा आपको आउटपुट दिखेगा। देखिए ये मेरा फोन आ गया, वर्चुअल फोन ऑन हो गया है ना। आपको यहाँ पीछे देखिए ये सब कुछ चीजें आपको पीछे दिखते रहेगा है ना, यहाँ पे ये पीछे चीज दिख रहा है और ये हम लोगों का फाइनल आउटपुट है। ऐसा कुछ आपको आउटपुट मिलेगा, अपाचे कोडोवा डिवाइस इज रेडी बता रहा है। तो ये हम लोगों का फर्स्ट प्रैक्टिकल है जहाँ पे हम लोगों को एम्यूलेटर ऐड करना था। अभी नेक्स्ट जो प्रैक्टिकल बताऊंगा उसके अंदर इसके अंदर हम लोग कोड में चेंजेस कैसे करते हैं ना वो मैं बताऊंगा। सो स्टे ट्यून इसके नेक्स्ट प्रैक्टिकल में, नेक्स्ट पार्ट में, और यू कैन से नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके ऊपर बटन कैसे ऐड करते हैं, कैमरा, ये वो बाकी जो प्लगइन्स रेडीमेड हम लोग यूज करेंगे वो प्लगइन्स के बारे में इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। सो थैंक यू एंड आई होप कि मैंने आपको थोड़ा कुछ कहीं पे तो हेल्प कर पाया। स्टे ट्यून एंड थैंक यू।